अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। हमारा चैनल है यूसुफ वाइब्स और आज हम अपना पहला व्लॉग शुरू करने जा रहे हैं। ये हैं मेरे दो दोस्त हुसैन डोड़ा जॉन डोड़ा। ओके थी भाई, हम मोटरसाइकिल पे जा रहे हैं टुरने फिरने। चलो भाई, हमारे कोटादू में बारिश वाला मौसम बना हुआ है। ये देखें, हमारी बाइक दिखाओ। ये हमारी बाइक रही माशाल्लाह से चमक दमक रही है। इसकी चेन भी उतर जाती है, इसीलिए हम कोशिश करेंगे किसी रिक्शे के पीछे ना जाए। हमने चेंजिंग कर लिया जी, ड्राइवर चेंज किया। हुसैन डोड़ा हमारा ड्राइवर है। और सुना जॉन भाई, क्या हाल है? ठीक ठाक, आप सुनाओ। तो भाई सराय की उर्दू मिक्स, जो कि हम सराय भी बोल लेते हैं और उर्दू भी। अच्छा, बड़ा फोन है इसकी। हमारा चश्मा कैसा लग रहा है? मेरे बाल कैसे हैं? भाई आप कितने लग रहे हैं, लेकिन हमारा चश्मा कैसा है? चश्मा हुसैन डोड़े से प्यारा चश्मा, हमारा चश्मा। तुम्हारा चश्मा है। चश्मों में अजीम चश्मा, हमारा चश्मा। पहले पेट्रोल की कमी है भाई, आप फिर से दे रहे हो अपनी बाइक की आवाज़। बाइक सुन रहे हैं हमारी बाइक, ये अली बटा रात में बड़ी बीवी विलाग को देखो, सामने क्या मेरा है, अभी चेक कर। जा रहे हैं, देखें, ये हम घूमने फिरने जा रहे हैं। आपको मैं अपना बाइक दिखाना चाहता हूँ। ये देखें, ये देखें, कितना प्यारा हमारा बाइक है। माशाल्लाह माशाल्लाह, नजर ना लगे। हैवी बाइक कितनी बड़ी कैसे उस्ताद? माशाल्लाह माशाल्लाह, फखर करते हैं अपने बाइक पे हम। फखर करना चाहिए। जो किस्मत वाले को बाइक मिल जाए, हुसैन भाई चिक्की बताना। हमारा चश्मा प्यारा चश्मा, राज दुलारा चश्मा। चश्मों ये में देखें, ये हमारा अजीम चश्मा है। चश्मे के बारे कोई गाल ना भाई, ये मैं बर्दाश्त हमारा नहीं करेगा। चश्मा, चल जुल के हमारा उस्ताद प्यारा से चश्मा। ये देखें, हमारी पंजाब पुलिस घूम रही है, वर्किंग में है और घोड़े चौक से गुजर रहे हैं। बढ़ना प्रोग्राम बढ़ गया। चलो भाई, पेट्रोल ना मुक्के बोला मुद्दा बताइए। और इसी के साथ हमारे मोटरसाइकिल का पेट्रोल ख़त्म हो गया है और धक्का ला के धक्का ला के ये देखें, ये अब हम बाइक लेके जा रहे हैं। यार ज़्यादा पेट्रोल नहीं डलवाना, 50 का डलवा लेना, ठीक है ना? ज़्यादा नहीं डलवाना। ध्यान करें, टैंकी जो ना भी डीजल लग लगे। चलो भाई, ये अब हमारा सफ़र शुरू हो चुका है। ये आप देख सकते हैं, घूमने जा रहे हैं हम लोग। घूमने जुलने पे उस्ताद कासिम बाइक था। बाइक पे दुकान का सवेरा पे चश्मा दो ना सर। ना ना मेरा अच्छा चश्मा सर, थोड़ी सी देर, थोड़ी सी। मेरा पुश्तानी का चश्मा है। और बस करते अब किसी का ज़्यादा ना मतलब कर लगी। ये हमारा दोस्त मिल गया रास्ते में, हैवी बाइक रोड के दरमियान में पार्क की है। हाँ वीडियो। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है? क्या है भाई? सलाम फर्ज कोई नहीं क्या? अच्छा, पहले उस्ताद यूसुफ भाई जाजी बड़ा ऐसे सब्सक्राइब करे सो, ठीक है ना? मेरा को सपोर्ट कर। बात कर, बात चका। खबर है कि डरा धमका के जॉन ने मेरा चश्मा जब्त कर लिया है, डाका मार लिया है। अब हम जा रहे हैं अपना मोटरसाइकिल छीनने के लिए कजन के अस्पताल। चल भाई, जो लुटेंगे सजे पास है भाई, पेट्रोल मेरे पास है भैया, पेट्रोल में तो मोया से बना हो गए। टैंक की तरफ खड़ी
चला रहे थे। हमारा बाइक खड़ा है ना, पकड़ो मैं खींच आऊँ भागते हुए। उमर को लो मैं। ये रहा मेरा मोटरसाइकिल। किधर से है जाने का रास्ता? तो इकुडे दिखा दरवाजे को बाहर हो अंदर गोदा है री लाल है। तो यार खड़ना इतो को डेमने दिखा किधे? अच्छा हाँ खोला है। ये हमारा मोटरसाइकिल ठहरा है, माशाल्लाह चमक रहा है। अस्सलाम वालेकुम। चाबी दी मोटरसाइकिल दी ना दे रखे चेक गिनो तो ये रहा। चलाने के लिए फास्ट सर्विस मौजूद है। ये देखें जी, ड्राइवर ने मोटरसाइकिल पहले छीन लिया। चलो जी, ये रहा हमारा मोटरसाइकिल और ये है हुसैन भाई का। अब एक पार्टनर की कमी है, वरना हम दो दो हो जाते। ये लाइटा बाल कर दिखा, लाइटा चेक करो जी। हाँ पुलिस वाला हॉर्न भी लगा हुआ है। चल भाई या बैठ गए आ मरे। सामने ट्रेन आ रही है। ये हमारे घर को रोड जाता है। अब हम अपनी फेवरेट बाइक ठहराने जा रहे हैं। फेवरेट बाइक ठहराने जा रहे हैं क्योंकि हमारे पास ये आ गई है। देखें जी, मोटरसाइकिल में से पेट्रोल निकाला है क्योंकि इस मोटरसाइकिल में डालेंगे। खोल भाई, सट वाला बेच खुलता नहीं भाई ये। उड़ने खुल दे और किने बोला बंद की पे। इधर दिखा, मैं खोल दे वहाँ पकड़ पेट्रोल पकड़ अपना। ये जितना भी टीज ना बने, ध्यान करें उड़ी ना बने। भाई टैंकी तो फुल थी वैसे। ये क्या यार, उतने सारा पानी पानी क्यों है? ये तो मेरे हाथ नाल है ना। मैंने तेरे हाथ से कोई खरनूस है ना। चल भाई सट बेच बिटी है ना, देखी ध्यान नाल सट दे। ठीक है जी, पेट्रोल डाल लिया है मोटरसाइकिल में। बस कर, मेरा रंग ना खराब कर, कहीं बड़े मोहब्बते नाल देते। बंद करी कौन बंद कर जे बेच क्यों पाई को भूखा मार। ओए मरे सही तक मैं चाटा। वाह ओ क्यों यार चाबी क्यों खराब? एक मिनट यार, जॉन बंद करी को यार ढक्कन को। मर्रो अद्धा तक ईटे वे तमीज ही कोई नहीं। अच्छा एक बंद कर। क्या मरो बंद ही नहीं थी ना। क्या कितने इन्ने घूमे से तो बंद थी सी। बोलो दे आते अच्छा ठीक है भी को पता नहीं चलावन की क्यों रेडी था से लात थे। हुन मैं को गंजो मेरे घर दो, मैं घर शक्ल दिखा के ना ते चार्जर वगैरह रख के ना वाला जुल दे हकते। चलो जी चलाओ। जॉन भाई केक मारते हुए बोला को पेट्रोल पूरे बाय चाचा तेरे को पकड़े दे पानी आज। स्पार्क थी भी तो हुआ क्या थी पे? स्पार्क थी नहीं। ओ भाई ओ मेरा है ही मैं ना ही कुछ है नहीं नहीं स्पार्क करेंगे पे पागल तना है। हाथ नोड़ हाथ ठीक हाँ। कर देती है। ठीक कर देती है, हाथ ला देता है। के देख आवाज सुन जरा पहले केक मरेगा बे ओ पहले ही में आ दिया है। ठीक है स्पार्क करेंगे पे बाय यार बाय बाय चल भाई
इस साइड तो मोड़ चल मेरे घर तो ये जी मेरा घर आ गया। मैं घर जाके शक्ल दिखा लूँ, चार्जर वगैरह रख लूँ।